Hello students, so we were discussing about the dihybrid cross and dihybrid cross ke andar humne dekha tha there are four different kinds of gametes in both the parents and the offsprings are formed in the ratio of 9:3:3:1 9 for the dominant character and let us see about all these characteristics in the next slide in the written form. On observing the F2 generation, Mendel found that the yellow and green color segregated in a 3:1 ratio. Round and wrinkled seed shape also segregated into 3:1 ratio. And totally we got 9:3:3:1 ratio. And the dihybrid F2 phenotypic ratio is 9:3:3:1. This ratio can be derived as a combination of a series of 3 yellow, 1 green, 3 round, 1 wrinkled. And then if we multiply 3:1 into 3:1, we get a ratio of 9:3:3:1. So that was all about the dihybrid cross jo Mendel ne nikala tha with the inheritance of 2 genes. Now, on observing F2, Mendel found that the yellow and the green color segregated in a 3:1 ratio. Round and wrinkled seed shape also segregated in a 3:1 ratio. अगर हम राउंड की बात करें तो उनके भी रेशियो 3:1 थी. अगर येलो की बात करें तो उनके भी रेशियो 3:1 थी. देखो तो इसकी जीनोटिपिक रेशियो कैसे आ रही है और क्यों आ रही है, लेट अस सी. फुली डोमिनेंट जो है वो भी एक ऑर्गेनिज्म है आउट ऑफ दीज ऑल. फुली रिसेसिव जो है वो भी एक ऑर्गेनिज्म है आउट ऑफ दीज ऑल. राउंड एंड येलो, there are four in total. There are 9 round yellow and ek to ho gaya fully homozygous dominant. Baki 8 kaise divide hue hain? The capital R, the capital Y, the capital Y. There are two offsprings for this organism. Two offsprings of this genotype. Then the capital R, small r, capital Y and small y, there are two organisms of this type. Then the capital R, capital Y, small y, there are four organisms for this type. And then the capital R, small y, we have one organism for this type. The next thing that we have is capital R and small y, two organisms for this type. And then we have capital small r, capital Y, one organism for this type. Then we have small r, capital Y, two organisms of this type. And then the whole recessive is 1. So, इससे हमारी जो जीनोटिपिक रेशियो है वो क्या आ रही है, दैट इज 1:2:1:2:4:2:1:2:1. पहले हम इसको याद कैसे रख सकते हैं स्टूडेंट्स, क्योंकि ये एमसीक्यू के लिए इंपॉर्टेंट है. पहले आप याद रखो 1:2:1, उसके बाद 2:4:2, उसके बाद फिर से 1:2:1. 1:2:1 ratio, 2:4:2 ratio, 1:2:1. इस रेशियो को आप कैसे याद कर सकते हो, 3
पार्ट्स में डिवाइड करके दो आ जाएंगे हमारे आगे वाली साइड, 1:2:1, दो आ जाएंगे 1:2:1 पीछे वाली साइड, एंड देन बीच में आ जाएंगे 2:4:2. हां जी, नेक्स्ट थिंग दैट वी हैव इज द थर्ड लॉ, एंड द थर्ड लॉ इज द लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट. ये क्या बताता है? डाई हाइब्रिड प्रोसेस के रिजल्ट से. स्टूडेंट्स, ये एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज बता रहा है. इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट का मतलब है कि अगर एक जीन रिसेसिव का एक्सप्रेस हो रहा है तो दूसरा भी रिसेसिव का एक्सप्रेस होगा, ऐसा कोई भी लिंक नहीं है. अगर एक जीन रिसेसिव का है, दूसरा रिसेसिव भी हो सकता है, डोमिनेंट भी हो सकता है. ऐसा कोई रूल नहीं है कि दूसरा रिसेसिव होगा या दूसरा डोमिनेंट होगा. सो इट इज बेस्ड ऑन द रिजल्ट ऑफ द डाई हाइब्रिड प्रोसेस. It states that when more than one pair of characters are involved in a cross, factor pairs independently segregate from the other pairs of characters. ठीक है, independently, यार independently जरूरी. अगर tall height वाला dominant character express हो रहा है तो round वाला भी dominant होगा, इसकी कोई guarantee नहीं है. और ये हमने ratio में देख ही लिया. पहले वाले रेशो में हमने देखा है कि सारे जो ऑर्गेनिजम्स थे वो इंडिपेंडेंटली एग्जॉर्ट कर रहे हैं. राउंड वाला ग्रीन कलर में भी है, राउंड वाला येलो कलर में भी है. सो इट इज नॉट डिपेंडेंट कि यस दे आर इक्वल इन रेशो. दे आर थ्री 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 थ्री, दे आर इक्वल इन रेशो. हाँ, डोमिनेंट वाले का अमाउंट ज्यादा इसलिए है क्योंकि डोमिनेंट कैरेक्टर ज्यादा एक्सप्रेस होते हैं. ठीक है, बाकी सब कुछ क्या है? इंडिपेंडेंट है. इंडिपेंडेंट लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट की ये डेफिनेशन आपको याद करनी है एंड अच्छे से याद करनी है. नेक्स्ट इज द मेंडल्स लॉ ऑफ इनहेरिटेंस एंड कंसेप्ट ऑफ डोमिनेंस. एवरी जीन कंटेन्स इंफॉर्मेशन टू एक्सप्रेस अ पर्टिकुलर ट्रेट. ठीक है, हर जीन में इंफॉर्मेशन होती है जिसके थ्रू हमें एक कैरेक्टर मिलता है. इन हेटरोजाइगोट्स देयर आर टू टाइप्स ऑफ एलील्स, द अनमॉडिफाइड नॉर्मल और फंक्शनिंग एलील. ठीक है, डोमिनेंट एलील कौन सा है? अनमॉडिफाइड एलील है एंड रिप्रेजेंट्स द ओरिजिनल फीनोटाइप. मॉडिफाइड एलील क्या है? दिस इज द जनरली रिसेसिव एलील. होमोजाइगस एलील में दोनों ही क्या है? अनमॉडिफाइड है, दोनों ही एक्सप्रेस हो रहे हैं, थस रिसेसिव वाला एक्सप्रेस होगा. This is an unmodified allele and in this case the both are modified allele. ठीक है, जो modified allele है वो recessive हो जाता है. Dominant gene की presence में recessive वाला gene जो है वो खुद को क्या कर देता है? Modify. This is known as the law of या concept of dominance. This is the concept of basic concept of dominance. हाँ जी, सो इसमें हमारा लास्ट पार्ट है. कंसीडर ए जीन दैट कंटेन्स इंफॉर्मेशन फॉर प्रोड्यूसिंग एन एंजाइम. नॉर्मल एलील ऑफ दैट जीन प्रोड्यूसेस अ नॉर्मल एंजाइम. Modified allele is responsible for the production of less efficient enzyme or non-functional enzyme or no enzyme at all. This is the modified allele जो dominant allele की presence में क्या कर लेता है? खुद को suppress कर लेता है. This is the basic characteristics. This is the basic concept of the dominance. इसीलिए जो dominant वाला है वो खुद को express करता है and recessive वाला क्या कर लेता है? खुद को recess कर लेता है, खुद को सप्रेस कर लेता है, खुद को मॉडिफाई कर लेता है. इन दिस केस मॉडिफाइड अलील विल प्रोड्यूस द सेम फीनोटाइप लाइक एन अनमॉडिफाइड अलील. थस मॉडिफाइड अलील इज इक्विवेलेंट टू द अनमॉडिफाइड अलील. तो आप देख सकते हो दिस इज द अनमॉडिफाइड अलील एंड दिस इज द मॉडिफाइड अलील.
मॉडिफाइड अलील क्या करेगा, सेम फिनोटाइप करेगा, तो वो फिनोटाइप क्या हो जाएंगे, सेग्रीगेट हो जाएंगे, इसलिए वो क्या कर लेता है, खुद को मॉडिफाई कर लेता है। और जो अनमॉडिफाइड अलील का एंजाइम है वो क्या है, एक्सप्रेस नहीं हो पाता है। नॉन फंक्शनल एंजाइम और नो एंजाइम, इस केस में क्या होता है, द फिनोटाइप विल डिपेंड ओनली ऑन द फंक्शनिंग ऑफ द अनमॉडिफाइड अलील। जो अलील मॉडिफाई नहीं हुआ है, सिर्फ उसमें से ही हमें पता चलेगा कि वही जो है नॉन फंक्शनिंग होगा। Thus, the modified allele becomes recessive. Thus, जो modified allele है वो क्या हो जाता है, recessive हो जाता है, and उसका जो भी functional, उसका जो भी enzyme है, that functions, that doesn't functions, and या फिर वो कोई भी enzyme ही produce करने के काबिल नहीं होता है। This is the concept of dominance जो Mendel ने दिया था। Mendel ने basically क्या बोला था कि dominant allele की presence में जो अलील खुद को सप्रेस कर लेगा या मॉडिफाई कर लेगा, उसको हम बोलते हैं मॉडिफाइड अलील। द अलील दैट सप्रेसेस मॉडिफाइज इटसेल्फ इन द presence of the dominant allele is the recessive allele. Yes, students, so that was all about the first part of Principles of Inheritance. इसमें हमने किसके बारे में पढ़ा, इसमें हमने genetics के बारे में पढ़ा, इसमें हमने बहुत सारी important terms के बारे में पढ़ा, then why is Mendel known as the father of genetics, इसके बारे में पढ़ा, then हमने बहुत ही ज्यादा important laws of inheritance के बारे में पढ़ा, monohybrid and dihybrid process को detail में पढ़ा, monohybrid and dihybrid process को detail में पढ़ने के बाद हमने उनके हमने उनके कंक्लूजन्स, मॉडिफिकेशंस एंड रिजल्ट्स को भी पढ़ा, किस सिचुएशन में क्या हो सकता है इसके बारे में हमने डिटेल में पढ़ा। ओके, सो दैट वाज ऑल अबाउट दिस फर्स्ट पार्ट ऑफ प्रिंसिपल्स ऑफ इनहेरिटेंस। नेक्स्ट टाइम हम सेकंड पार्ट शुरू करने जा रहे हैं, तब तक के लिए थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।